हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। एंड गाइस, आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं, रिव्यू करने वाले हैं, साथ ही साथ इसकी जो वॉइस क्वालिटी है उसके बारे में भी आप आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। देन आप जो अभी ऑडियो सुन रहे हो ना, वो भी एक बोया भाई M1 माइक से रिकॉर्ड की गई ऑडियो है। तो आप ऑडियो में देख सकते हो, इफेक्ट कुछ इस तरीके का आपको देखने के लिए मिल जाता है। देन बीच में मैं आपको फ़ोन के जो माइक से रिकॉर्ड करके दिखाऊंगा। आप बोया भाई M1 माइक का जो हमें बॉक्स देखने को मिलता है वो कुछ इस तरीके का हमें देखने के लिए मिल जाता है। तो अब चलिए इसे करते हैं ओपन। यानी इससे पहले सिंपली जो स्मार्टफोन है उसी के माइक से ये रिकॉर्ड की जा रही है। साइड में और कुछ इसमें तो ये है हमारा, हमें यहाँ पर फॉर्म देखने के लिए मिल जाता है जो कि नॉइस कैंसिलेशन के लिए काम आता है। एंड उसके बाद जो हमारी पिन होती है वो आप इनसे छुपा के पैसे भी रख सकते हो इसमें गाइस। जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। ये किसी माइक देखने के लिए मिल जाता है अमेज़न से। देख के ये बताइए, मुझे भी नहीं पता था कितनी बार यहाँ पे हमें मिलती है। आसानी से ऐसे यूज़ कर सकते हैं।